आज हम बनाने वाले हैं गोलगप्पे वाला पानी। तो दोस्तों चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक जार ले लिया था। इसमें हमने थोड़े से कोरिएंडर ऐड करके मिंट लीव्स ऐड कर दिया था। थोड़े से ग्रीन चिलीज ऐड करना है, क्यूमिन ऐड करके थोड़ा सा इसमें रॉक सॉल्ट और ब्लैक पेपर ऐड कर दीजिए। और दोस्तों इसके बाद इसे हमें ढककर अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और इसका पेस्ट बनाकर रेडी कर लेना है। और यहाँ पर इसका पेस्ट बनकर बिल्कुल अच्छे से रेडी था। और यहाँ पर ये टैमरिंड वाटर है जो कि इमली का पानी है। तो दोस्तों इसके अंदर हम ये मिक्सचर ऐड कर देंगे। तो दोस्तों इसे बिल्कुल अच्छे से इसी तरह से मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये गोलगप्पे वाला पानी बनकर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। वीडियो चले तो लाइक ज़रूर करें।